जंगल में सूखा पड़ जाता है। बंदर और तोता एक पेड़ पर रहते थे। तोता प्यास और भूख से बेहोश हो जाता है। बंदर तोता को बचाने की सोच लेता है। बंदर एक लकड़ी से एक बड़ा झूला बनाता है और आसमान की ओर झूलने लगता है, जैसे बादलों को बुला रहा हो। दिन भर झूला झूलता है और थक जाता है। अचानक आसमान में बिजली चमकती है और तेज बारिश शुरू होने लगती है। जमीन पानी से भर जाती है। सभी जानवर पानी पीते हैं और तोता पानी पीकर ठीक हो जाता है। जंगल हरा भरा हो जाता है, लेकिन बंदर रोने लगता है। फिर किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।